हेलो गाइस, तो आज हम जा रहे हैं दनगरी वाटरफॉल। सो लेट्स गो। आप ये देख सकते हैं रोड थोड़े ख़राब हैं, तो हम धीरे धीरे चलेंगे। और नज़ारे भी आप देख रहे हैं, बहुत ही सुंदर नज़ारे हैं। चारों तरफ पहाड़, हरियाली। तो हम लगभग पहुंच ही गए हैं। हम यहाँ अपनी गाड़ी पीछे पार्क कर दिए हैं, क्योंकि हम अब इसके आगे गाड़ी नहीं ले जा सकते और हम ये थोड़ी दूर पैदल जाना पड़ेगा। तो देखिए, हम अब ये लगभग हम पहुंच चुके हैं। आप ये देख रहे होंगे, थोड़ा थोड़ा पानी दिख रहा है और आवाज़ भी आ रहा है। बहुत ही सुंदर आवाज़ झरने का, पानी का। फाइनली हम पहुंच गए।